अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त भाई खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको इसी तरह हंसता बसता रखे जी, आपकी सब मुश्किलात आसान करें। हैप्पी संडे जी। आज टोंटल मार्केट में आया हूँ। ये देखें कबूतर की आँख देखें, पर दिखाएं भैया इसका। ये इसका पर है, ये इसका दूसरा पर है। स्लो स्लो जरा। ये इसकी दुम है, एक पत्ते की इसकी दुम है। इसके पंजों का भी शौक करवाएंगे भाई। ये इसके पंजे हैं, इसका बंतर दिखाइएगा। ये माशाल्लाह जी इसका बंतर है भाई। इसकी कीमत क्या है? 1500 रुपये। ये 1500 रुपये पर के हिसाब से माशाल्लाह आपको ये मिल जाएगा। किसी दोस्त भाई को चाहिए होगा, इनसे आके आप ले सकते हैं। ये देखें जी माशाल्लाह जी, बेहतरीन परवाज़ों के मालिक। लाल आँख में भी है और सफ़ेद आँख में भी कबूतर इनके पास दस्तयाब हैं। बाकी किसी किस्म के परवाज़ी जोड़ों वाले और बच्चे भी इनसे अवेलेबल हो जाएंगे, इनके पास होते हैं। किसी दोस्त भाई को चाहिए होगा तो टोंटल मार्केट में आप आके इनका पता कर सकते हैं। उस्ताद मोहम्मद सुहेल है इनका नाम है। बोजी फ़ोन नंबर 0302 4318 049। उस्ताद सुहेल साहब इनका नाम है। इनसे आप आके टोंटल मार्केट में कबूतर ले सकते हैं। ये 1500 रुपये पर के हिसाब से ये है। अगर ये ऊपर वाला सारे लेंगे जितने भी 15 हैं तो ये 1200 रुपये के पर के हिसाब से बोझी कह रहे हैं कि हो जाएगा। अगर एक पीस लेंगे तो वो 1500 रुपये पर के हिसाब से है। इनका दूसरा केज भी दिखाता हूँ। ये जी माशाल्लाह जी दूसरा केज है। बहुत ही अच्छे और बहुत ही परवाजी माशाल्लाह जी। ये देखें, ये टैडी है जी वाइट आंख में। ये वाइट आंख में है। हर किस्म के कबूतर आपको मिल जाएंगे इधर से। तमाम दोस्तों भाइयों से दरख्वास्त है कि मेरी वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें, सब्सक्राइब किया करें और बेल आइकन का बटन दबा दिया करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंच सके। ये जी भाई इनका भी इसका शौक है। ये कबूतर मैंने पकड़ा, मैंने भाई को कहा इसका शौक करवा दें। आराम से आंख दिखानी है करीब करके। ये देखेंगे माशाल्लाह वाइट आंख में। इसका पर दिखाएं भाई। इसके पर कुछ कटे हुए हैं। ठीक हो गया। इसका बंतर दिखाएं जरा। ये माशाल्लाह जी इसका बंतर है, बहुत ही प्यारा और बहुत ही नफीस। इसकी भी कीमत 1500 रुपये है जी। ये भी अगर आप सारा ये जितने भी 10 हैं पीस अगर लेंगे तो 1200 रुपये के हिसाब से आपको ये मिलेंगे।
इंशाल्लाह ताला अगली वीडियो में आप दोस्तों से मुलाकात होगी। दुआओं में याद रखिएगा जी। अल्लाह हाफिज़।